क्या होगा अगर हम कार के ऊपर पूरे के पूरा रोड रोलर ही चढ़ा दें? हाँ सही में ये जो खतरनाक एक्सपेरिमेंट है वो हमारे प्यारे क्रेजी XYZ ने किया है, इसलिए वीडियो का पूरा क्रेडिट इनको जाता है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस वीडियो को इंडिया से देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रोड रोलर को कार पे चढ़ाने के लिए आगे बढ़ाया जाता है और रोड रोलर थोड़ा कार पे चढ़ने के बाद एकदम से रुक जाता है और कार का पीछे का हिस्सा हवा में उठ जाता है। फिर अमित भाई आइडिया लगाते हैं और कार को जमीन में गहरे गड्ढे में रख देते हैं और इस बार रोड रोलर कार पे चढ़ जाता है और कार की हालत बिना हवा के गुब्बारे जैसी हो जाती है, जो आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। और हम इस कार का गिव अवे करने वाले हैं, इसलिए जिसको भी ये कार चाहिए वो कमेंट में जरूर बताना। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी